out anyone. And lastly, I would like to invite our creative producer and the managing director of TV9, Mr. Borun Dash, along with our guest of honor, Mr. Makran Deshpande, and Mr. Bishwajit Chatterjee. Please come on stage. It would be really good for us if Mr. Makran Deshpande, yes, Mr. Bishwajit Chatterjee, please say a few words. Ei natok jeta ami dekhlam pray 2 ghonta dhore. আমার মনে এখানে বাঙালি বেশি আছেন, কারণ এই নাটকটা বাংলাতেও হয়েছে, হিন্দিতেও হয়েছে, ইংলিশ গানও আছে। তা যেহেতু এটা বেসিক্যালি কলকাতার গল্প এবং কলকাতা থেকে শুরু হয়েছে, বেঙ্গল থেকে, তা আমি বাংলায় বলতে আপনাদের কোনো আপত্তি নেই তো? নাকি হিন্দিতে বলবো? যা বলবেন। যেটা মানে সবসে পেলে বধাই দে রা হ্যাঁ, বহুত বহুত আশীর্বাদ মেরে তরফ সে এ যে নাটক হুয়া, ইসকা যে জান হ্যাঁ, উস জান কো মে বহুত বহুত আশীর্বাদ দে রা হ্যাঁ। সবসে পেলে কি মানে সোচা নেই থা, সুনা থা মানে এ যে হ্যাঁ, এক জেসা হতা হ্যাঁ না, ওয়ান ম্যান আর্মি হমনে সুনা হ্যাঁ, এক আর্মি, এক হি আর্মি মে এক হি ইনসান জিত জাতা হ্যায় জঙ্গ, তো ও আজ অর্পিতা নে করকে দিখায়া মেরে সামনে, সবকে সামনে কেসে জঙ্গ জিতনা হতা হ্যায় ও দিখা দিয়া। মানে সবকো বধাই দে রা হ্যাঁ, হমারে ইস নাটক কা জো ডাইরেক্টর, আর ডাইরেক্টর হতা হ্যায় সব কুছ, তো এক জোরদার তালিয়া হো যায়। মানে আপকো বহুত বহুত বধাই দে রা হ্যাঁ, সাথ মে জো হমারে নাটক কভি হতা নেই জো ব্যাক, ক্যোঁকি মানে নাটক সে আয়া হুঁ, মানে পহলা হুয়া হুঁ নাটক মে বঙ্গাল স্টেজ সে, তো মুঝে মালুম হ্যায় স্টেজ মে জো পিছে জো কাম করনে ওয়ালে হোতে হ্যায় ও বহুত বড়ি শক্তি, তো মানে সবকো আপ লোগোঁকো সবসে পহলে বধাই দে রা হ্যাঁ। আপ লোগ জো বজানে ওয়ালে হ্যায় মিউজিশিয়ানস, উন লোগ আপ লোগোঁনে বহুত আচ্ছা বজায়, সারেঙ্গি তবলা জব জো ভি হ্যায় বহুত বড়িয়া, আর এ জো হ্যায় TV9 কা জো মেন হ্যায় বরুণ, বরুণ কো লিয়ে জোরদার তালিয়া হো যায়, ক্যোঁকি এ জো ওয়ান ম্যান আর্মি কো লেকে এ জো ওয়ার্ল্ড টুর করনে যা রহে হ্যায়, হমনে সুনা কি ওয়ার্ল্ড টুর যা রহে হ্যায়, মানে এক হি বাত বোল সকতা হুঁ, বিজয়ী ভাবো, বিজয়ী ভাবো, বিশ্বজয় করলে কে লিয়ে যা রহে হ্যায়, বিশ্বজিৎ নেই যা রহে লেকিন অর্পিতা চ্যাটার্জি যা রহি হ্যায়, ঝন্ডা লেকে আর হমারে ভারত কা নাম রোশন করকে আয়েগি ওয়াপস, ইয়ে হম উপর ওয়ালা সে ইয়েই প্রার্থনা করতে হ্যায়। ইনহোনে জো কাম কিয়া, ইনকি পহলি জো ফিল্ম থি বঙ্গালি ফিল্ম,
जब इनकी शादी नहीं हुई थी, एक लड़की आई अनुपमा बोल के फिल्म, उसमें पैर छुआ के इसने, उसके बाद ये हमारे चटर्जी परिवार की हो गई। कुछ दिनों के बाद तो इनको मैं शादी से पहले से जानता हूँ और टैलेंट जो है इनमें, आज जो देखा ये टैलेंट हमने नहीं देखा। इस टैलेंट को ये जो आगे लेके जा रहे हैं TV9, मैं इनको बहुत बहुत बधाई दे रहा हूँ, क्योंकि ऐसे टैलेंट अपने घर में हैं। ये जब हमने आंखों से देखा सामने, तो हमें यकीन नहीं हो गया यही अर्पिता है। गौर जान, हमें उनके बारे में इतना मालूम नहीं था, आज मुझे पता चला। मुझे इतना बात पता है क्योंकि मैं HMB रिकॉर्ड किया था, HMB करके रिकॉर्डिंग दमदम में, मेरी लाइफ का बंगाली गाना सबसे पहले मैं वहाँ जाके किया था। और ये जो ग्रामोफोन कंपनी का रिकॉर्ड्स ऑन HMB, पुराने दिनों में जितनी भी फिल्में आप देखेंगे उसमें रिकॉर्ड्स ऑन HMB है, उस HMB का, हिंदुस्तान का सबसे पहला जो रिकॉर्डिंग गौर जान ने किया था, ये हमें पता था। लेकिन आज मैंने देखा गौर जान के जिंदगी के बारे में हमें पता चला, कोई नहीं, छगन भी नहीं मिला उनको, निमाई भी नहीं मिला उनको, कोई नहीं मिला जिंदगी में, अम्मी भी नहीं मिली उनको, मिला तानपुरा। उसे तानपुरा, तानपुरा जो है फैबुलस एंड, जो वो जहाँ सीन खत्म होता है। हमने कई जगह तालियां बजाई, अपने मन से हम इतने ज़्यादा इन्वॉल्व हो गए थे ये नाटक देखते देखते। जो कला है वो अलग है, इनके अंदर कितने रंग हैं, कितने गुण हैं, कितनी प्रतिभा है, कितना टैलेंट है, वो आज दुनिया देखेगी। ये समय है और ये बहुत जल्दी जा रही हैं वर्ल्ड टूर के लिए, और आप सब दुआएं कीजिए इनके लिए, आशीर्वाद दीजिए कि ये दुनिया को जीत के हिंदुस्तान का नाम रोशन करके वापस आए। ऑल द बेस्ट वरुण, आई विश यू ऑल द बेस्ट, गॉड ब्लेस यू। मैं थैंक्स दे रहा हूँ सबको, पूरी टीम को, और हमारे जो हम जिनके लिए हैं, हमारे दर्शक दर्शकों को मेरा बहुत बहुत प्रणाम, जय हिंद। थैंक यू सो मच मिस्टर चटर्जी फॉर योर काइंड वर्ड्स। I would like to give the microphone to Mr. Makarand Deshpande. Arpita, कलाकार उसे कहते हैं जो अपनी कला लेकर आता है और कुछ जेब में रखकर फिर से चला नहीं जाता, जो सब कुछ स्टेज पर लुटा देता है, वो कलाकार होता है। और मुझे लगता है कि आज स्वर हो, तान हो या भाव हो, कहीं भी कोई कमी नहीं रही ना अभाव रहा। ऐसा लगा जैसे कोई आसमानी ताकत भारी वर्षा कर रही है। जब हम फुटबॉल की फील्ड को देखते हैं बड़ा लगता है, फिर एकाध मेसी खड़ा होता है और अचानक से वो फुटबॉल ग्राउंड छोटा हो जाता है। आज भी ऐसा लगा, ये मंच बहुत बड़ा है लेकिन एक ही कलाकार खड़ा है, और धीरे धीरे मंच छोटा होता गया और हम उस कलाकार को देखते रहे। जब आप साकार करते हैं वो भूमिका और साकार करने वाला कलाकार, दोनों की गरिमा एक हो जाती है, तब हम कह सकते हैं कला का आविष्कार उसकी चरम सीमा पर है। हम कह सकते हैं आज की शाम अर्पिता, तुम्हें तो अर्पिता ही है परंतु रंगमंच को ही अर्पित है। ये एक स्वर्ण संध्या थी, ये मैं कह सकता हूँ, और मैं उसका आज
अनुभव कर पाया, मैं कह सकता हूं कि मैं कुछ तो पुण्य किया ही होगा इस मंच के साथ, इसलिए आज मुझे वरुण जी ने बुलाया। कभी कभी क्या होता है कि आपके ग्रह भी ठीक होने चाहिए, आप खुद तो एक्टिंग करते ही हो, लेकिन कभी दूसरे का भी देख लेना चाहिए। और सच कहता हूं, दूसरे का देख के बहुत ज्यादा आनंद होता है, क्योंकि ऐसा लगता है मंच के कलाकार को स्वयं चमत्कार होते रहते हैं। इसका कारण है प्रतिभा, और वो है आप सभी लोगों की। थैंक यू। एंड लास्टली आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट मिस्टर वरुण दर्श टू से समथिंग। अगेन आई वांट टू टेल इट दैट वरुण दर्श इज नॉट ओनली द क्रिएटिव प्रोड्यूसर एंड द मैनेजिंग डायरेक्टर of TV9, but a very very major point is that he has collaborated strongly in the script with me from the very basic level. Like, you know, I basically did the research and got all the informations and got all the historical facts, and then we wrote the script together. So I would like to give him the mic. Thank you very much, Avanti. Once again, kudos to you, great direction. The entire team, I don't have to say it again, big names like Vishwajit sir and Makranji, they have already complimented you. Thank you very much for joining us this evening. I would just like to say a small anecdote here, because I don't want to compliment Arpita, because as I always said, no words would be adequate for her compliments after such a performance. Yesterday, day before, Purvayan Chatterjee came, he's a great musician of a country, he came and we were discussing with him yesterday. And he said that, well, Varun, you're doing a great thing because somebody has to have trust in art and artist. You're doing that. So I said, not really. My job was a little bit tougher than that. I had all the trust in the artist. I had to make the artist believe that she has to have trust in herself. She, it's a combination of modesty that she has and tremendous, tremendous skill and talent that she never believed that what she could do. And Vishwajit sir, you have nicely put it today that you see her moving around the house, but what is there inside her is come out on the stage. Thank you very much, all of you, for joining us, and we'll come back to Bombay again. I look forward to have more audience from Bombay watching this play. Thank you. मुझे लग रहा है कि अर्पिता जो है, मतलब गौहर जान के गाने गाना और एक के बाद एक लगातार गाते रहना, मुझे लग रहा है उसके लिए वाकई में आप में जान चाहिए, आत्मविश्वास चाहिए और तैयारी चाहिए। मुझे लगता है सब कुछ था, और उन्होंने एक नहीं, दो नहीं, 9 से 10 गाने गाए और एक के बाद एक, और उसके बीच अभिनय। मुझे लगता है कि जो हमारी पुरानी परंपरा रही है संगीत नाटक की, वो कहीं तो आज उसका अनुभव हुआ, और मैं खुशकिस्मत हूँ कि मैं आज वो देख पाया, अनुभव कर पाया। आप भी उससे कुछ सीख करके अभी सोलो कुछ प्रोग्राम करने वाले हो, तो क्या करने वाला, क्या विशेष देना चाहता है पिताजी का? मैं क्या करना चाहता हूँ? अर्पिता, मुझे ऐसा लगता है कि आप जब किसी कलाकार को इन फॉर्म देखते हो तो आपको ऐसा लगता है कि यू शुड ऑल्सो परफॉर्म। और मैं एक सोलो करने जा रहा हूँ पृथ्वी फेस्टिवल में पियक्कड़, तो मुझे ऐसा लगा कि इनको देखकर उनका स्वर, उनका भाव, अभिनय में एक लुटाने की एक जो उनकी क्षमता थी, कि ऐसा मुझे लगा कि वो बिल्कुल ही एक मग्न तरीके से, भाव मग्न होकर वो परफॉर्म कर रही, तो मुझे ऐसा लगा कि आई एम इंस्पायर्ड। सर,
सर दिवाली आने वाला है, किस तरह दिवाली का विशेष दिवाली है? बस भाव की आतिशबाजी होगी भाई, हम हमारी रिहर्सल करते रहेंगे और आज कुछ ऐसा देख कहाँ है वो, अगर वो आ जाए तो उनको हम यहाँ, अर्पिता जी प्लीज़ आप आइए कि आपको मैं पहले कैमरा के सामने ही धन्यवाद दूँ और आपसे कह दूँ कि सच नहीं नहीं प्लीज़ मत कीजिए आप ऐसे, मैं इतना ज़रूर कहूँगा। अर्पिता जी, हाँ जी, जिस तरीके का आज आपने प्रयोग किया है, एक माइंड बहुत ऑसम है और साथ ही दिग्गज लोगों ने आपको ब्लेसिंग आशीर्वाद दिया, तो ये आपके अंदर फीलिंग और जिस तरीके से इसकी पीछे क्या मेहनत है? मेहनत तो बहुत है। एक बात बता दूं, जब मेहनत दिखाई नहीं देती ना तब वो और भी कमाल होता है। अरे बाप, बहुत दिन से, बहुत महीने से, स्पेशली गाना, मतलब प्रॉपर रियाज करना और गले को तैयार करना, क्योंकि आप सब सुने हो देखे हो प्रॉपर क्लासिकल म्यूजिक है ना, बहुत मुश्किल है, उसके ऊपर डायलॉग बोलना, गाना गाना, डायलॉग बोलना, गाना गाना, और वो भी अलग अलग भाषाओं में, बंगाली भी बोलना है, हिंदी भी बोलना है, अंग्रेजी भी बोलना है, सारी भाषाओं में जाना है, तो इट वॉज चैलेंजिंग, इट वॉज वेरी चैलेंजिंग। या दो लेजेंड आए हैं आपके आजू बाजू में, दो लेजेंड हैं हमारे देश का, भारत का बॉलीवुड से लेकर थिएटर तक, जो काफ़ी सारे थिएटर पिक्चर करते रहते हैं, आपसे उन्होंने आज सीखा कुछ? अरे अरे नहीं नहीं, ये इनका बड़प्पन है, आप ऐसा प्लीज़ मत बोलिए। अरे नहीं नहीं, आप ऐसा मत बोलिए, ये मतलब पता नहीं मैं क्या बोलूँ, आई एम स्पीचलेस। थैंक यू सो मच दैट ही हैज़ कम एंड ही हैज़ अप्रिशिएटेड। उसका मतलब यही है कि मुझे और बेटर करना पड़ेगा, मुझे और मेहनत करनी पड़ेगी। दादा, आप क्या बोलना चाहते हैं, घर का मुर्गी नहीं, वही एक्चुअली ये दाल मुर्गी के बराबर है, अब उल्टा हो गया। ये घर संभालती है, बच्चों की पढ़ाई के लिए देखभाल करती है, सब कुछ करती है, अपना जो होता है एज हाउस वाइफ, घर की बहू जैसी। लेकिन इसके अंदर जो टैलेंट है, हमें पता तो चल गया था जब ये नई नई आई थी बंगाली फिल्म, मेरे साथ ही उसने किया अनुपमा, उसके बाद स्लोली बंगाली फिल्म में इन्होंने काम करना शुरू किया, ग्रेजुअली अच्छे अच्छे परफॉर्मेंस करने लगी। लेकिन स्टेज पर कैसे शिफ्ट हुई, हमने कला मंदिर में एक प्रोग्राम किया था, एक नाटक, हिंदी नाटक किया था, वो मेरी वाइफ डायरेक्टर थी, मेरी बेटी थी शंभवी, बाकी सब थे थिएटर के, बॉम्बे से आर्टिस्ट गए थे सब, उन लोगों ने एक उल्टा सीधा बोल के कॉमेडी ड्रामा किया, तो वहाँ ये आई थी देखने के लिए। उसने मेरी बेटी का परफ॔र्मेंस देख के बोली, हम अभी कैसे स्टेज पर किया, कैसे डायलॉग बोल दिया इतनी, और इसको स्टेज पर इतना मतलब दिलचस्पी नहीं थी। बाद में यह आहिस्ता आहिस्ता स्टेज पर शिफ्ट हो गई, अचानक एक दिन मुझे पता चला कि ये गौहर जान बोल के नाटक कर रही है, म्यूजिकल ड्रामा, एंड अकेली, तो मुझे कुछ क्लिप इन्होंने भेज दिया, तो मैं देख के हैरान हुआ, कलकत्ता में किया था और बंगाली में किया था, नहीं बंगाली में, तो मैं वो देखने के लिए मैं बहुत बेचैन था, तो अचानक ये मुंबई में किया, हम तो रहते हैं मुंबई, अचानक ये इन्विटेशन आया और हमें पता चला यहाँ दो दो शो हो रहे हैं, तो इन्होंने मुझे बोला कब आएंगे आप देखने के लिए, 25 को या 27 को? मैंने बोला 27 को आऊँगा मैं, संडे है, तो आज मैं आया। और हमें इतना पता नहीं चला कि इस टाइप का ड्रामा हमको देखने को मिलेगा, बिकॉज हमने देखा नहीं, आप सीन अच्छे अच्छे परफॉर्मेंस देखा, उत्पल दत्त का लिटिल थिएटर देखा, शंभु मित्र का बहुरूपी देखा, इवन पापा जी के साथ पिछले थिएटर में शशि कपूर हमारा दोस्त था, तो थिएटर्स में डॉक्टर लागू, डॉक्टर श्रीराम लागू का ड्रामा, अमोल पालेकर का ड्रामा, यू नो, तो थिएटर देखने का मेरा शौक है। इवन शिवाजी गणेशन का तेनकुरु जो ड्रामा, वो शिवाजी जी मुझे खुद लेकर गए थे, बिकॉज उनको मालूम था कि मैं, मुझे ड्रामा पसंद है, थिएटर देखना पसंद है, तो तेनकुरु वियतनाम हाउस, दो तमिल स्टेज पर मैंने शिवाजी जी का देखा, शिवाजी गणेशन, वो मुझे साथ लेकर गए थे। इतने सालों के बाद मैं विष्णुदास भाभे हॉल में, जब बिमल मिश्र राइटर का जो 100 ईयर्स हुआ, मैंने खुद उनको ट्रिब्यूट दिया था ड्रामा करके, उसमें हमारे साथ सुधा चंद्रन किया एक तवाइफ का रोल, और
रजा मुराद ने भी एक रोल किया था ना, तो विष्णु राज बाबे अब आए थे, नहीं बहुत लोग आए थे। वर्ल्ड टूर पर जा रहे हैं, हमारे हिंदुस्तान की पहला एक हिस्ट्री रचने वाली है, क्या आप इतना आप प्रॉब्लम कर रहे हो और क्या आप इसे कैसे बात देना चाहते हैं? देखिए दो तरीके से होते हैं, गणपति और कार्तिक की कहानी क्या थी, कार्तिक घूमा आया, गणपति अपने माँ बाप के इर्द गिर्द घूमा। मुझे लग रहा है कि ये कार्तिक भी है और गणपति भी है। गणपति क्यों है, क्योंकि इस मिट्टी की कहानी, अपने माँ बाप की कहानी वही है, और कार्तिक क्यों है, वो घूमने भी जा रही, दोनों किरदार निभा रहे। लेकिन मैं जो कहूँगा, रियली जो है कला की देवी जो हैं वो सरस्वती होती है, उनके आशीर्वाद होने से ही जो कलाकार है। यहाँ पर जंग छिड़ जाएगी, गणपति के बिना क्या होगा, गणपति के यहाँ गणपति के बिना क्या होगा, गणपति से तो शुरुआत होती है, संकट विघ्न हरता है। गणपति इज द गॉड ऑफ सक्सेस, वो सक्सेस देते हैं। ज्ञान, गणपति सक्सेस देते हैं, ज्ञान। आई हैड टू,